भाभी यानी कि आम्रपाली दुबे से पूछते हैं और हम पाली दुबे बोलती हैं रउआ रउआ बहुत क्यूट बानी। कहती हैं आम्रपाली दुबे रितेश में विक्रांत सिंह यानी कि आम्रपाली दुबे के पति वहां पे आ जाते हैं और रितेश पांडे से विक्रांत सिंह पूछते हैं मैं तो आम्रपाली दुबे को देखते हुए रितेश पांडे बोलते हैं भैया तरह। तो विक्रांत सिंह रितेश पांडे से बोलते हैं अरे भाई। रितेश पांडे विक्रांत सिंह से बोलते हैं आई थिंक आप मुझे आपकी शादी भी मैंने ही कराई है। तो विक्रांत सिंह इस पे बोलते हैं ना भाभी भैया तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे हम कभी सुहागरात मनाएंगे ही नहीं।